جس کو باضابطہ قبائل میں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شمار کیا ہے. اور اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا, قرآن سنت ہی کی روشنی میں یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ جس طرح سے سچائی اچھائیوں کے لیے ضامن ہے, نیکیوں کے لیے کنجی کی حیثیت رکھتی ہے, اسی طریقے سے جھوٹ بھی برائیوں کے دروازے کو انسان کے لیے ہموار کر دیتا ہے, کھول دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اسلوب اور مختلف پیرائے میں جھوٹ سے بچنے کے لیے ایک مومن کو, ایک مسلمان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب فرمائی. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ منافق جس کے لیے روزے قیامت جو عذاب کی بھی شکل ہوگی جہنم کے اندر, تو اس کا وہ طبقہ جہنم میں قرار پائے گا جو سب سے نچلا طبقہ ہے. اس منافق کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا آیت المنافق ثلاث, بہت مشہور ہے. منافق کی تین علامتیں ہیں, اس کی تین نشانیاں ہیں. اذا حدث کذب, جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, پہلی چیز. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دروغ گوئی کو, اس جھوٹی صفت کو منافق کی صفت قرار دیا ہے, جیسا کہ ایک مسلمان جو ہے جھوٹ کی صفت سے اپنے آپ کو متصف کرے. فرمایا کہ منافق کی تین نشانیاں ہیں, اس کی تین پہچان ہیں. جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, وعدا وعدا اخلافا, جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے, وعدا تو من خانہ, اور جب اس کے پاس کوئی امانت رکھی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے. غور کرنے کی بات اس حدیث کے اندر یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے کس قدر جھوٹ کی مذمت ہمارے سامنے آتی ہے کہ منافق کہ کفار کو, مشرکین کو جہنم میں وہ سزا نصیب نہیں جو سزا اس کی مقدر بنے گی, کہ جہنم کا سب سے نچلا حصہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, قرآن کریم کیا ہے کہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. تو اس منافق کی تین پہچان جو بتلائی گئی, تین نشانیاں جو بتلائی گئی, اس میں پہلی نشانی منافق کی اس جھوٹ کو فراہم. تو سوچنے والی بات ہے کہ کس قدر مبغوض عمل ہے یہ, کس قدر ناپسندیدہ صفت ہے یہ اسلام کی نظر میں, کہ جو منافق کی نشانی سب سے پہلی نشانی قرار دی گئی. اسی طرح سے احادیث سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ جھوٹ یہ بندے کا ایک ایسا عمل ہے جو سراسر ایمان کے منافی, ایمان کے مخالف ہے, اس کا متضاد ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ایک حدیث ہے, جلیل القدر تابعی صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سلسلے میں بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں, مومن بزدل ہو سکتا ہے. پوچھا گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا مومن بخیل ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب ارشاد فرمایا کہ ہاں, مومن بخیل ہو سکتا ہے. پوچھا گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن جھوٹا نہیں. صحیح کر کے روایت ہے, صحیح, اس کا ریفرنس بھی میں آپ کو دیتا ہوں, معتمد امام مالک کی یہ روایت ہے, مشکات کے اندر صفحہ نمبر جو ہے 414 پر یہ روایت آئی ہوئی, بہت مشہور حدیث. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اندر بھی ذرا رخ کر کے ہم غور کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تین چیزیں دریافت کی گئی. بخل کے حوالے سے پوچھا گیا, یعنی کنجوسی, تو ایک مومن کے اندر یہ چیز آ سکتی ہے, مال سے محبت اس کے یہاں ہو سکتی ہے, فطری طبیعت ہے انسان کی, وہ تو حبون المال حبن جمع ایک جگہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں عمومی طور پر اس صفت کو بیان فرماتا ہے کہ تم مال سے بہت زیادہ محبت کرتے ہو, تو ہر انسان کے دل کے اندر محبت ہوتی ہے. ایک مومن بہت زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا, ایک کم خرچ کرنے والا ہو سکتا ہے, تو مومن کے اندر بخل ہو سکتا ہے. پوچھا گیا, یا رسول اللہ, کیا مومن جو ہے بزدل ہو سکتا ہے, یعنی ڈرپوک, جس کے اندر جرات اور ہمت نہیں, شجاعت نہیں, بہادری نہیں, تو مومن کے اندر یہ چیز بھی ہو سکتی ہے. مگر جب پوچھا گیا, یا رسول اللہ, کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دی. ایک دم یہ واضح حدیث ہے اس بات کے لیے, اس بات کے استدلال کے لیے کہ گویا یہ جھوٹ ایک ایسی صفت ہے جو ایمان کے منافی, ایمان کے مخالف ہے.
क्योंकि वो शख्स जो मोमिन है, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन जो है झूठा नहीं, तो वो जो झूठा है वो मोमिन है। इसी तरह से और हदीस जो वादे है उसको आप समाप्त फरमा लें, जो मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 349 पर आई हुई है, ला यजतमिउ कुफ्रु वल ईमान फी कल्बि इब्राहिम, कि किसी भी एक शख्स के दिल के अंदर ईमान और कुफ्र पर एक वक्त नहीं जमा हो सकता, या तो कुफ्र ही होगा या तो ईमान ही होगा। आगे फरमाया और इसी तरीके से सच और झूठ एक साथ जमा नहीं होंगे, या तो आदमी सच्चाई होगा या तो झूठा ही होगा, दोनों चीजें जो है एक दूसरे के मनाफी है, एक दूसरे के मुखालिफ है। वला तस्तमिउ अल-खयानत वल-अमानत जमीअ, और ना ही एक साथ ये खयानत और अमानत एक दिल के अंदर जमा हो सकती। तो सच्चाई और इसी तरीके से झूठ दरोगोई, ये दोनों एक दिल के अंदर जमा नहीं हो सकती। जिस तरह से कुफ्र और ईमान एक दिल के अंदर जमा नहीं हो सकते, एक शख्स के यहाँ जमा नहीं हो सकते, उसी तरीके से सच्चाई और दरोगोई ये दोनों चीजें एक शख्स के यहाँ जमा नहीं हो सकती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से यहां तक पता चलता है कि जब इंसान झूठ बोलता है तो वो फरिश्ते जो अल्लाह के हुजूर से अल्लाह की तरफ से पाबंद अहद है बंदे की हिफाजत के लिए, उस शख्स के प्रोटेक्शन के लिए जो अल्लाह की तरफ से दो पासबान हमेशा जो है मामूर है हर शख्स के साथ, तो वो फरिश्ते उस शख्स की इस झूठी बात के बोलने के नतीजे में जो बदबू निकलती है, हम और आप तो जो महसूस करते हैं बदबू को, वो मादी जो चीजें होती हैं, अगर कोई चीज सड़ी गली है बदबू दे रही है, मादी उसकी एक हिस्सी चीज है, तो हमें उससे बदबू आती है। मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को वो कुव्वत हासा अता की है, महसूस करने की वो कुव्वत अता की है कि जो चीजें रूहानी है, जो मादी चीजें नहीं है, उन चीजों की भी वो अच्छाई और बुराई को, या ये कहिए कि उनके अंदर से भी वो खुशबू और बदबू को फील कर लेते हैं, महसूस कर लेते हैं। चुनाचे हदीस के अल्फाज इस सिलसिले में आप समाप्त फरमाए, सही तिर्मिज़ी के अंदर आई हुई ये रिवायत है सही करने की, फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इदा कज़ब अल-अब्द, कि जब बंदा झूठ बोलता है तबाअत अल-मलक मीलम मिन मिथ्ल मा जाअ बिही, तो वो फरिश्ते रहमत के फरिश्ते जो उसकी हिफाजत के लिए मामूर हैं, तबा मीलन मीलों दूर उससे चले जाते हैं, नितनी माजा अभी ही उस बदबू की वजह से कि जो ये शख्स लेकर आया, जो इसने झूठ बोला और झूठ बोलने के नतीजे में जो बदबू पैदा हुई उससे बचने के लिए वो फरिश्ते जो है मीलों दूर उस शख्स से जो है चले जाते हैं। तो इतना मबूज अमल है शरीयत की नजर में। आज अगर हम माशरे का जायजा लेते हैं, अपने इर्द गिर्द का जायजा लेते हैं, तो सच्चाई यही है कि झूठ को जिस कदर हमने गले लगा रखा है, हमारा शायद बहुत कोई भी काम ऐसा हो कि जो हमारा जो सच्चाई पर मबनी हो। आज हमारी मार्केट्स में चले जाइए, बाजारों में चले जाइए, तो वहां पर तिजारत की जो गर्म बाजारी है वो झूठ पर खाई है, वो झूठ पर ही रवा दवा है। ताजिर जैसे कस्टमर को देखता है उसको उसको उसी हिसाब से जो है उसके साथ वो डीलिंग करता है। और हमारे सियासतदानों की बात कर लीजिए, ऊपर से लेकर के नीचे तक पूरा मामला जो है झूठ पर कर झूठ पर चलता है। उन्हें हसीन जो है अपनी जनता को, अपनी प्रजा को, आवाम को बड़े बड़े हसीन खाब दिखलाते हैं, बड़े बड़े जो है वादे, ऐसे वादे के जो किसी भी सूरत में एक तरह से पॉसिबल नहीं है, मुमकिन नहीं है, मगर आवाम आवाम के सामने वो तमाम दरवाजे किए जाते हैं, उनको सब बात दिखाए जाते हैं, तो वो झूठ के बलिया हैं। झूठ के वो तमाम चीजें जो है बिल्कुल जो है झूठ पर मबनी वो तमाम चीजें होती हैं, जबकि झूठ के हवाले से हमारी शरीयत ने इस कदर हमको आगाह और मुतनब्बह किया, बल्कि कितने लोगों की थिंकिंग ये बन गई है, सोच भी ये बन गई है कि झूठ के बगैर तो कोई चारा ही नहीं, हमें सक्सेस नहीं मिली, कामयाबी नहीं मिलेगी, हम जो है अपने प्रोजेक्ट के अंदर जो है कामयाब हो ही नहीं सकते जब तक कि झूठ का सहारा ना लिया जाए। तो इस कदर जो है लोगों की ज़हनियत, उनकी फिक्र पर ये चीज जो है हावी हो गई है कि झूठ का तो सहारा हमें लेना ही है अगर हम जो है इस दुनिया के अंदर जो है कामयाब और कामरा होना चाहते हैं। लेकिन ऐसी बात नहीं, अगर वक्ती तौर पर हमको कोई नुकसान पहुंचा भी तो जो सबसे बड़ी असर इस दुनिया के अंदर आने का मकसद है इस इंसान का, तो वो कम से कम इंसान के वो जिंदगी तबाह नहीं होगी, वो बर्बाद नहीं होगी। मरने के बाद की जिंदगी का जो एक मोमिन और मुसलमान के यहाँ तसव्वुर है कि इस दुनिया के अंदर आने का मकसद ही यह है कि ताकि
मरने के बाद वाली जिंदगी को कामयाब बनाया जाए, कामरा बनाया जाए, वो जिंदगी बर्बाद ना हो। दुनिया की जिंदगी कैसे तैसे कट जाएगी, कट जाएगी, लेकिन अगर वो जिंदगी बर्बाद हो गई तो फिर वो जिंदगी है जो कभी खत्म ना होने वाली है, जो कभी भी जो है जिसका कोई एंड नहीं। और ये तो बड़ी मुख्तसर जिंदगी है कि जिस पर इंसान नजर रखते हुए सामने अपने मफाद को देखते हुए जो है झूठ से दरोग नहीं करता, झूठ से जो है बचता नहीं है, और ये कि उससे इज्तिनाब नहीं करता, तो ये मामूली फायदे को लेकर के हम जो है अपनी उस आकबत को बर्बाद करने पर तुले हुए हैं कि जिसका कोई एंड नहीं है। और जो हकीकत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बड़े खसारे वाला है वो शख्स जिसने अपनी आखरत को भुला दिया, जिसने अपनी आखरत को फरामोश कर दिया। तो झूठ मालूम यह हुआ कि एक ऐसा अमल है, एक ऐसा संगीन जुर्म है जो इस्लाम के नजरिए से एक ऐसा पाप है जो कबीरा गुना है, जो बड़ा जुर्म है। और इसकी संगीनी की सूरत यह है कि यूं तो जुर्म है यानी हराम जो है गुनाह तो है ही, मगर इसकी कुछ मखसूस जगह ऐसी भी हैं शरीयत ने बतलाई हैं कि जहां पर इसकी संगीनी और बढ़ जाती है, इसकी खतरनाकी और बढ़ जाती है। मिसाल के तौर पर इसकी एक संगीन सूरत हाल यह है कि आपका एक दोस्त जो आप पर एतमाद करता है, जो आप पर आंखें बंद करके भरोसा करता है, अब आप उसके एतमाद का इस कदर कत्ल करें, आप उसके एतमाद का फायदा उठा करके उसके सामने जो है कुछ ऐसे अंदाज से साफ सुथरे अंदाज से जो झूठ बोल जाए, क्योंकि वो तो आप पर जो है आंखें बंद करके भरोसा करने वाला शख्स है, आपको पूरे तौर पर वो अमानतदार जो है रास्त वो सिर्फ वो समझता है, आप उसका फायदा उठा करके उसकी आंखों में धूल झोंकने का काम करें। ऐसी कैफियत में अगर आदमी जो है इस तरह से नाजायज फायदा उठाता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ की जो संगीन के एक सूरत हाल बतलाई है उनमें से एक सूरत ये भी है, यानी मामूल के मुताबिक एक शख्स झूठ बोलता है उससे हट करके ये सूरत जब हो जहां हो तो इसका जुर्म और कहीं ज्यादा बढ़ जाता है। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अबू दाऊद की रिवायत है, मिश्कात का हवाला जो है सफा नंबर 412 पर रिवायत की मौजूद है, फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूरत खयानत खयानत से ताबीर किया, इस झूठ को ऐसी सूरत हाल में इस जिम्न में जो झूठ बोली जाती है तो उसको खयानत से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताबीर फरमाया है, कबूरत खयानत के बड़ी खयानत है ये ان تحدث اخاك حديثا هو لك به مصدق وانت به كافر, कि तुम अपने भाई से कोई ऐसी बात कहो कि जिस बात पर वो तुम्हारा दोस्त तुम्हें सच्चा समझता है, तुम पर एतमाद करता है, यकीन करता है, मगर तुम उस बात में उससे जो है झूठ बोल रहे हो, उस बात में तुम उसको उसकी आंखों में धूल झोंक रहे हो। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको खयानत से ताबीर किया। खयानत आप समझ सकते हैं, खयानत वो अमल है कि आपके शख्स आपके पास कोई शख्स कोई अमानत रखे और उस अमानत को आप इस्तेमाल करें, अपने इस्तेमाल में लाएं या उसके अंदर खुद मुल्क कुछ भी करें उससे, तो ये चीज जो है खयानत का अमल कहलाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स के इस अमल को कि जो अपने दोस्त या अपने जानने वाले शख्स के एतमाद का कत्ल करता है तो ये इतना बड़ा जो है पापी है। इसी तरह से झूठ की हसासियत में से संगीन सूरत हाल में से एक सूरत यह है कि आप किसी जालिम के हक में गवाह बन करके खड़े हो जाओ और ऐसी गवाही दे बैठो, ऐसी गवाही उसके हक में दे बैठो कि जिसकी वजह से मजलूम अपने हक से महरूम हो जाए, उस वो अपने हक से जो है जाता रहे हाथ धो बैठे, ऐसे किसी जालिम के हक में तो तुम जो है कोई गवाही दे बैठो। चुनांचे इस सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत है, हजरत खुरैम इब्ने फातिह रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उतिलत शहादतु सूरी बिल इशराकी बिल्लाह, अल्लाहु अकबर, फरमाया कि झूठी गवाही को शिर्क बिल्लाह के बराबर करार दिया गया है। शिर्क, आप समझ सकते हैं कि शिर्क कितना बड़ा जुर्म है, कि अल्लाह के रसूल अल्लाह तआला कुरान करीम में फरमाता है कि बंदे के जिस गुनाह को अल्लाह चाहेगा बख्श देगा लेकिन शिर्क को माफ नहीं करेगा। शिर्क अगर किया, कितने भी सजदे, कितनी भी नमाजें, कितने भी रोजे, कितनी भी अच्छाइयां भलाइयां हमने की, सब पर पानी फिर जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स किसी के हक में झूठी गवाही देता है, जानता है कि यह शख्स जालिम है, यह शख्स जो है
ये इस पर जुल्म कर रहा है, इसके हक को गसब करना चाहता है, और फिर जो है तुम सीना तान करके उसके साथ खड़े हो जाओ और उसके हक में झूठी गवाही देते हो, महज इस बात की वजह से कि ये मेरा शांसा है, महज इस बात की वजह से कि ये मेरा दोस्त है, महज इस बात की वजह से कि ये मेरे वालिदैन हैं, ये मेरे रिश्तेदार हैं, झूठे गवाह बनकर के उसके साथ खड़े हो जाते हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसने इतना बड़ा जुर्म किया है कि गोया जैसे जिस तरीके से एक मुशरिक अल्लाह के साथ शिर्क करता है, झूठी गवाही को अल्लाह के साथ शिर्क करने के बराबर करार दिया गया है। इसका जो हवाला मौजूद है जो है मिश्कात हदीस नंबर 338 पर मौजूद है, यह हदीस सही करने की रिवायत है। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बयान फरमाया उदिलत शहादत ज़ूरी बिल इशराक बिल्लाह, तो उस वक्त इसको इससे इस हदीस को आपने कहां से बयान किया, कहां से आपने समझा, तो कुरान करीम की आयत पेश की, इससे खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जो है शहादत दी कि मैं इसको यूं ही अपनी तरफ से बयान नहीं कर रहा हूं, बल्कि अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर इस चीज को बयान किया है। सूरह हज आयत नंबर 30 का हवाला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तआला फरमाता है फजतनिबुर रिज्स मिनल औसान वजतनिबु कौल ज़ूर हुनाफा अलिल्लाह गैर मुशरिकीन। एकदम वाज़े इस्तदलाल है कि अल्लाह तआला फरमाता है लोगों बुतों की आलाइश से, बुतों की गंदगी से बचो और झूठ बोलने से बचो और अल्लाह की तरफ यकसू हो जाओ, शिर्क करने वाले ना बनो। कि अल्लाह तआला ने झूठ को शिर्क के साथ यहाँ पर बयान किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मौके पर ये हदीस बयान की उदिलत शहादत ज़ूर बिल इशराक बिल्लाह, तो साथ में इस आयत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत फरमाया। इसी तरीके से झूठ के हसासियत और उसकी संगीनियों में से एक संगीन यह है कि इंसान किसी और को तो अपना गवाह बना करके पेश नहीं कर रहा है, लेकिन दूसरे के हक पर डाका डालने के लिए, उसके हक को गसब करने के लिए खुद झूठी कसम का सहारा ले रहा है, खुद झूठी कसमें खा रहा है। चुनाचे इस सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस जो कि सही मुस्लिम के अंदर आई हुई है समाप्त फरमाए, हजरत अबू उमामा रदियल्लाहु तआला बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स ने अपनी कसम के जरिए किसी मुसलमान के हक को गसब किया, किसी मुसलमान के हक को अपने हक में कर लिया, तो ऐसे शख्स के लिए अल्लाह तआला दोज़ख को वाजिब फरमा देता है और जन्नत को उस पर हराम कर देता है। असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबी अकरम सल्लम के जो है मुंह से ये बात सुनी, ये हदीस सुनी, तो अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई शख्स किसी मामूली चीज को कसम खा करके अपने हक में कर ले तो क्या तब भी यही वाजिब है कि उस मामूली चीज को जिसने अपने हक में झूठी कसम खा करके अपने हक में कर लिया तो क्या तब भी उस मामूली चीज की वजह से उस पर जहन्नम वाजिब हो जाती है और जन्नत हराम हो जाती है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर पीनू की टहनी को क्यों हुआ अपने हक में ना कर ले, यानी उसकी हकारत को बदलाया कि जो तुम सवाल कर रहे हो मामूली चीज, हाँ ये बात है मामूली चीज ही को गर्चे कोई शख्स अपने हक में झूठी कसम खा करके क्यों ना कर ले, उस पर यही वजह है पीलू की टहनी यानी जिसकी कोई कीमत नहीं टहनी, उसका नाम भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे तौर पर फरमा दिया कि हाँ गर्चे कोई मामूली चीज को अपने हक में कर लेता है तो भी उसके लिए यही वईद है कि उस शख्स पर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम को वाजिब कर देता है और जन्नत को उस पर हराम कर देता है। तो हमने का हर शख्स हर साथी ये गौर करे, ये मुहासबा करे कि हम कहीं पर ऐसा तो नहीं है कि बात बात पर किसी बात को सीधा करने के लिए झूठ का सहारा लेते हो, बल्कि सच्चाई तो यह है कि झूठ ऐसा अमल है कि जब एक इंसान झूठ बोलता है तो उस एक झूठ पर पर्दा डालने के लिए वो 100 झूठों का सहारा लेता है, झूठ पर झूठ बोलते चले जाता है। इसलिए हर मुमकिन इंसान को चाहिए कि किसी भी सूरत में जो है वो दरोग गोई का सहारा ना ले, झूठ का सहारा ना ले, जब भी बात करे साफ सुथरी बात करे, सच्चाई के दामन को जो है इख्तियार करें, और अगर हमने इसके बावजूद जो है झूठ का सहारा लिया, झूठ को ना छोड़ा, तो इस सिलसिले में अजाब भी सुन लें, अजाब भी सुन लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराया गया, बहुत मशहूर रिवायत है, आपने सुना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज कराई गई तो कई एक लोगों के अहवाल आपको दिखाए गए, कई एक लोगों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनको तस्वीरें दिखलाई गई, उनका मंजर दिखाया गया, तो उसमें से एक शख्स का मंजर यह था कि उसके कल्लों को
चीरा जाता है बुद्धि तक पहुंचा दिया जाता है। जब इस कल्ले को छोड़ करके दूसरे कल्ले को चीरा जाता है तो ये पहला सही हो जाता है और ये इसको चीर करके बुद्धि तक पहुंचा, और इस तरीके से उसके साथ रिपीट हो रहा है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत तक इसके साथ यही हश्र होता रहेगा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये शख्स कौन है जिसके साथ ये अंजाम हो रहा है, जिसके साथ ये अमल दोहराया जा रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया गया कि ये वो शख्स है, ये वो जालिम है जो झूठ का सहारा लिया करता था, जो झूठ बोला करता था। तो झूठ इंतहाई कबीह जुर्म है, मुआशरे का एक नासूर है, लिहाजा जो है इस जुर्म से अपने आप को बचाना बहुत जरूरी है। नुकसान हो जाए तस्लीम कर लो, नुकसान हो जाए बर्दाश्त कर लो, कोई बात नहीं, आपने सच्चाई का साथ दिया, सच्चाई को गले लगाया, कोई बात नहीं। अल्लाह की कितनी ही शक्लों में जो है आजमाइशें आती हैं, आपने सच्चाई का साथ दिया, शायद बिना शुबा कभी आप जो है पकड़े जाओ, आप जो है मुजरिम की हैसियत से पेश होगा, लेकिन इंशाअल्लाह वो जुर्म की सजा आपको दुनिया में एतबार से मिल गई, आप साफ सुथरे हो गए, कम से कम अल्लाह के हुजूर तो मुजरिम करार नहीं पाए गए। अल्लाह के हुजूर जिस दिन झूठ की वजह से मुजरिम करार पाए गए और ये अमल तुम्हारे साथ दोहराया जाए, सोचो उस अंजाम, सोचो उस अनजाने बद को कि जब झूठ की वजह से हमारा ये कंधा चीरा जाए बुद्धि तक, और फिर ये अमल कब्र के अंदर उस वक्त तक हमारे साथ जारी और सारी है जब तक के रोजे कयामत अल्लाह ना उठाए, और फिर वहां पर भी कोई आसान काम नहीं है, जिसके लिए पहली मंजिल ही इस जो है ये कैफियत पेश कर रही हो, ये मंजर पेश कर रही हो। उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु दहाड़े मार मार करके रोया करते थे जब कब्र का मंजर उनके सामने बयान किया जाता, कब्र के अहवाल बयान किए जाते, पूछा जाता तो कहा कहते कि मैं इसलिए रोता हूं क्योंकि इस आखिरत की मंजिलों में सबसे पहली मंजिल है, अगर यहीं पर मैं पकड़ा गया, यहीं पर फंस गया, तो फिर अगले आने वाली मंजिलें किस तरीके से पास कर पाऊंगा, कैसे वहां पर आगे बढ़ पाऊंगा। इसलिए आदमी को चाहिए, खासतौर से एक मोमिन और मुसलमान को चाहिए, वो अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखने का अगर दावा करता है तो इस बात पर यकीन करे कि उसे आजमाइश के तौर पर अगर कुछ मुश्किल आती है तो वो अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान समझ करके उसे बर्दाश्त कर ले जाए, मगर उन चीजों का सहारा ना ले कि जिसकी वजह से वो ये समझता है कि मैं बज़ाहिर बच गया लेकिन हकीकत में फंस गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक असल तो दुनिया ही के अंदर ऐसे शख्स को अंजाम मिल जाता है, लेकिन अगर दुनिया के अंदर न सही तो बहरहाल आखिरत के अंदर अल्लाह आदिल है, अल्लाह रब्बुल आलमीन आदिल है, उसके हुजूर से कोई आपका अमल فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى। जो जरा बराबर नेकी करोगे उसको भी देख लोगे और जरा बराबर अगर बुराई करोगे उसको भी देख लोगे। अल्लाह के ये पासवान जो मौजूद हैं इनसे कभी कोई चूक नहीं होती है हमारी तरह, इनसे कभी कोई ऊंच नीच नहीं होती है हमारी तरह, वही करते हैं जिसका अल्लाह ने इनको हुक्म दे रखा है, उसमें किसी तरह की कोई डामाडोल नहीं होती। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है बारी ताला हम सभी को कुरान सुन्नत की तालीमात के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, इलाम तआलमीन हम सबको सच्चाई को इख्तियार करने और झूठ से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल मजीद व नफअनी व इय्याकुम बिज़िक्रिल हकीम व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।